वज़ीर आला बसवराज बोम्मई सुलिया में मकतूल प्रवीण नेतारू के घर गए और प्रवीण के घर वालों को तसल्ली देते हुए कहा कि वो खातिलों का पता लगाकर उनके अंजाम तक ज़रूर पहुंचाएंगे। कर्नाटक लेजिस्लेटिव असेंबली के डिप्टी अपोजिशन लीडर यूटी खादर का कहना है कि हमें अफसोस है कि पिछले दिनों इसी तरह के दो कत्ल हुए हैं। वज़ीर आला प्रवीण नेतारू के घर तो गए लेकिन करीब में मसूद के घर पर वज़ीर आला ने हाज़िरी नहीं दी। इस तरह की तफरीक करना दरअसल वज़ीर आला के ओहदे के लिए शर्मनाक है। बेशक इस तरह के घिनौने मुजरिमों को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जानी चाहिए लेकिन जब मकतूलीन के घर वालों को मुआवजा दिया जाता है तो उसमें भी जानिबदारी से काम नहीं लिया जाना चाहिए क्योंकि ये सारे कॉम्पनसेशन अवाम के टैक्सेस से ही अदा किए जाते हैं। ಪೂರ್ವಯೋಜಿತ ಮೇಲ್ನೋಟಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಈ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಕಳೆದ 10 ವರ್ಷದಿಂದ ಸಮಾಜದ ಶಕ್ತಿಗಳು ಬೆಂಬಲ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದರಿಂದ ಇವತ್ತು ಕೇರಳದಿಂದ ಬರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆಯಿಂದ ಬರ್ಬೋದು ನಿರ್ಭಯವಾಗಿ ಈ ಥರ ಎಲ್ಲ ಮಾಡ್ತಿರೋ ನಾವು ಕೇವಲ ಒಂದು ಕೊಲೆ ಪ್ರಕರಣ ಅಂತ ನೋಡ್ತೇವೆ ಇದು ಆರ್ಗನೈಸ್ಡ್ ಆಗಿ ದೇಶವನ್ನು ಚಿತ್ರ ಮಾಡುವಂಥ ದೇಶದ್ರೋಹದ ಕೆಲಸ ಟೆರರಿಸ್ಟ್ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಅಂತ ನಾವು ಪರಿಗಣಿಸಿದ್ದೇವೆ ಹೀಗಾಗಿ ಈಗಾಗಲೇ ತನಿಖೆ ಪ್ರಾರಂಭ ಆಗಿದೆ ಗಡಿ ದಾಟಿ ಆ ಕಡೆ ಹೋಗಿರ್ಬೋದು ಅನ್ನುವಂಥ ಸಂಶಯಗಳಿದೆ ಎಲ್ಲ ಆಯಾಮಗಳನ್ನು ಇವತ್ತು ನಾವು ತನಿಖೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಅವರಲ್ಲಿ ಬರುವಂಥ ಮಾಹಿತಿ ಮುಂದೆ ತನಿಖೆ ಆಗ್ತದೆ ಅತಿ ಶೀಘ್ರದಲ್ಲಿ ಯಾರು ಕೃತ್ಯವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರ ಬಂಧನ ಕೂಡ ಅತಿ ಶೀಘ್ರದಲ್ಲಿ ಬಂಧನ ಕೂಡ ಅತಿ ಶೀಘ್ರದಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ತನಿಖೆಗಳನ್ನ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗಳನ್ನ ಅವರ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಒಬ್ಬ ಆಡಳಿತಗಾರಿದ್ದಾರೆ ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಇದೇನು ಕಳೆದ ಹಲವಾರು ವರ್ಷಗಳಿಂದಿರುವಂಥದ್ದನ್ನು ನಾವು ಇದರ ಹಿನ್ನೆಲೆಯನ್ನು ಅದರ ಜಾಡು ಹಿಡಿದು ಇವತ್ತು ಆ ಆ್ಯಂಗಲಲ್ಲೂ ಕೂಡ ನಾವು ತನಿಖೆಯನ್ನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಮತ್ತು ಕ್ರಮಗಳನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ತೀವಿ ಇದು ಒಂದು ಕಲೆಯ ಪ್ರಕರಣ ಸೀಮಿತವಾಗಿ ನೋಡಿದ್ರೆ ಅದರ ಹಿಂದಿರುವಂಥ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಇರುವಂಥದ್ದನ್ನೆಲ್ಲ ನಾವು ಗಮನಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ಎರಡನೇದಾಗಿ ನಾವು ಈಗಾಗಲೇ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಒಂದು NIA ಹೇಳಿದೆ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗನೆ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ NIA ಆಸಬೇಕು ಮತ್ತು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಮಂಗಳೂರು ಭಾಗಕ್ಕೆ ಆಗಬೇಕನ್ನುವಂಥದ್ದು ನಮ್ಮ ಬೇಡಿಕೆ
ಅದನ್ನು ಆದಷ್ಟು ಬೆನ್ನೆ ತರುವಂಥ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಈ ತನಿಖೆಯಲ್ಲಿ ಏನು ಬರ್ತದೆ, ಪ್ರಾಥಮಿಕ ತನಿಖೆಯಿಂದ ಬಂದಂಥ ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ಒಂದು ಆಧಾರವಾಗಿ ಇದರ ಹೆಚ್ಚುವರಿ ತನಿಖೆ ಅಂದರೆ ಯಾವ ಯಾವ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಹಿಂದಿನಿಂದಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ವಿ ಅದನ್ನು ತನಿಖೆ ಮಾಡುವಂಥ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇದ್ದಾಗ ಅದು ಎನ್ ಐಗೂ ಕೂಡ ನಾವು ಕೊಡುವಂಥ ಚಿಂತನೆಯನ್ನು ಕೂಡ ಇವತ್ತು ನಾವು ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಮತ್ತು ಈ ತನಿಖೆಗೆ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಇರ್ಬೋದು, ಇನ್ನೊಂದು ಸಪೋರ್ಟ್ ಇರ್ಬೋದು, ಆ ಎಲ್ಲ ಜಾಲವನ್ನು ಕೂಡ ಭೇದಿಸ್ತೇವೆ. ಯಾಕಂದರೆ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಮಾಣದ ಜಾಲ ಇಲ್ಲದೆ ಕೆಲ ಕೃತ್ಯ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಆ ಯಾರ್ಯಾರು ಅದ್ರ ಹಿನ್ನೆಲೆ ಇದ್ದಾರೆ ಅವರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಕ್ರಮ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಇವತ್ತು ಆ ತಾಯಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರವೀಣ್ ಅವರ ಮನೆಯವರು ಇದೇ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಅಮ್ಮನ ಹೆಸರು ನೂತನ್. ಅಮ್ಮ ಏನು ಹೇಳಿದ್ರು ಅಂದರೆ ನಾನು ಸಹಿಸ್ಕೊಳ್ತೀನಿ, ಇನ್ನೊಂದು ಸತಿ ಹಿಂಗೆ ಆಗಬಾರ್ದು ಅಂತ ಆ ರೀತಿ ಕ್ರಮ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ. ಅವಳು ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಅದು ಹಿಂದಿರೋರು ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಕ್ರಮ ತೆಗೆದುಕೋಬೇಕು ಅನ್ನುವಂಥದ್ದು ಅಮ್ಮ ಏನು ಹೇಳ್ತಾಳೆ. ಅದು ಲಕ್ಷ ಸಹ ದಣಿಯೂ ಇಲ್ಲದೆ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ತನಿಖೆಯನ್ನು ಮಾಡಿಸಿ ಕೂಡಲೇ ಕ್ರಮವನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ತೇವೆ. ಅದರ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ತನಿಖೆ ಯಾವಾಗಲೇ ಪ್ರಾರಂಭ ಆಗಿರುವಂಥದ್ದು ಕೂಡ ನಾವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಸರ್, ಈಗ ಚೀಫ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಎಸ್ ಐ ಬೊಮ್ಮಾಯಿ ಆಸ್ ವಿಸಿಟೆಡ್ ದಿ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ವಿಲೇಜ್ ಸುಲ್ಯ ಆಫ್ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ವೇರ್ ಇನ್ ಲಾಸ್ಟ್ 5 days 2 youngsters, ಒನ್ ಮಸೂದ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಒನ್ ಪ್ರವೀಣ್, ವೇ ಮರ್ಡರ್ಡ್. ವಿ ವೆಲ್ಕಮ್ ದ ಚೀಫ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ವಿಸಿಟೆಡ್ ಸುಲ್ಯ ಟು ಪ್ರವೀಣ್ ನಟ್ಟರ್ಸ್ ಹೌಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಕನ್ಸೋಲ್ ದೆಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸೆಟ್ ಸಿಟ್ ಆ್ಯಕ್ಷನ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಟೇಕನ್ ಅಗೇನ್ಸ್ಟ್ ದಿ ಮರ್ಡರರ್ಸ್. ಬಟ್ ವಿ ಆರ್ ಸ್ಯಾಡ್ ದ ಚೀಫ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ವಿಸಿಟೆಡ್ ಅ ನಿಯರ್ ಬೈ ಅನದರ್ ಹೌಸ್ ಆಫ್ ಮಸೂದ್ ಹೂ ಆಲ್ಸೋ ವಾಸ್ ಮರ್ಡರ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದಿಸ್ disparity in the administration will give a signal to the society how to disbelieve the administration, the government. If this chief minister doesn't visit the murdered Masood house, there's nothing lost for the family of Masood or the community there. It will be a black mark for the dignity of the chief minister, and the it will be a negative to the administration of the chief minister, they would like to say. And there shouldn't be any disparity in the house, in the visiting the deaths house of the deaths. So I think BJP shouldn't politicize all the death cases what takes place in this Karnataka. Our humble request is the government should go according to the constitution. Whoever are the culprits, the strict action should be taken with, and no false people should be arrested. And anything regarding the inquiry, regarding the distribution compensation, the equality should be brought to each and everyone, because this all these are done to the taxes paid by the people of Karnataka. So the CM, who's highest in this state in administration matter, shouldn't have any disparity among the citizens of the state. Do din pehle South Kanpura district ka jo Bellare mein Praveen Belkar ek BJP Omorcha ka aadmi ka jo qatl hua hai, wo qatl ke baad kahin BJP ka leaders STP ka upar ilzam lagane ka koshish kar lekar hai. तो मैं इसको कंडम करता हूँ. एक तो ये जो कत्ल है एक नागरिक समाज में इसको कंडम करना चाहिए, हम कंडम करते हैं. तो इसमें ये बीजेपी कभी भी ऐसे जो कत्लों को इसको पॉलिटिक्स करता है, पॉलिटिकली कन्वर्ट करता है. देखिए, पहले भी हम लोग को मालूम है ये जो कत्ल होने के बाद एसडीपी जो साउथ कनरा हमारे डिस्ट्रिक्ट लीडर्स ये बताए थे कि ये जो इनका जो भी शव यात्रा है इसको परमिशन नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये लोग पत्थरबाजी करेंगे, ये लोग वायलेंट होंगे, कानून का खिलाफ ये करेंगे. तो ऐसा ही हुआ, जो ये परमिशन दिए उसके बाद ये लोग मस्जिद को पत्थर मारे, बहुत सारे लोगों का, मुसलमानों का लोगों को अटैक करे, बस को पत्थर मारे, ये सब करे. और बीजेपी का खुद बीजेपी का लीडर्स को, मिनिस्टर को ये लोग अटैक वगैरह करे, तो ये इसका जिम्मेदारी दक्षिण कन्नड़ा का एडमिनिस्ट्रेशन लेना है.
क्योंकि कभी भी ये लोग क्या करते हैं, ऐसे जो कत्ले आम होता है तो इसमें ये लोग इसको इसमें पॉलिटिक्स करते हैं। मैं कंपेरेटिवली बोलना चाहता हूँ कि देखिए, एक मसूद बोकर यही जो बेल्लारे में मसूद का जो कत्ल हुआ, 19 साल का एक लड़का था, यतीम लड़का था, और इस कोई तंजीम का लोग नहीं था, कोई भी कनेक्टेड इसको कोई भी तंजीम के साथ नहीं था, एक बेकसूर लड़का था, एक लेबर था। तो इसको कत्ल हम होने के बाद आप देखेंगे तो मंगलूर का हॉस्पिटल में पोस्टमार्टम हुआ, उसके बाद बेल्लारे को लेके आया इनको घर पे, यानी उधर का मस्जिद पे, कोई भी एक सिंगल इंसिडेंट नहीं हुआ, नो पत्रेबाजी, नो नारेबाजी, कुछ भी नहीं हुआ, एक छोटा सा इंसिडेंट नहीं हुआ। मुस्लिम कम्युनिटी हो या मुस्लिम कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, बहुत अमन और अमन के साथ इसको हैंडल किए, कुछ भी एक इंसिडेंट, एक रिएक्शन, कुछ भी ये नहीं हुआ। तो ये बार बार बीजेपी, अब हर्षा का मर्डर के बाद भी आप देखेंगे तो 144 सेक्शन था, 144 सेक्शन को तोड़ते हुए वहाँ का मिनिस्टर ईश्वरप्पा और वहाँ का MP रैली निकाले, मुसलमानों को दुकान को जला गया, व्हीकल को जलाया गया, पत्थरबाजी किया गया, कितना हंगामा करे, वायलेशन ऑफ 144 करके। तो ये इसका साफ साफ इसमें मालूम होता है कि बीजेपी इस ऐसा इंसिडेंट में पॉलिटिकल पोलराइजेशन करने के लिए देखते हैं। दूसरा चीज, ये लोग जो SDPA को इल्ज़ाम लगाते हैं, देखिए SDPA को इसमें भी कुछ लेना देना नहीं है। SDPA एक पॉलिटिकल पार्टी है, हम आवाम की पॉलिटिक्स करते हैं, इशू बेस्ड पॉलिटिक्स करते हैं। तो इसमें ये लोग कुछ SDPA को टारगेट करने के लिए, पोलराइजेशन करने के लिए ये लोग SDPA को टारगेट कर लेकर हैं। तो मैं चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका या दूसरे जितने भी जो इसमें मिनिस्टर है, ये क्यों आपका पुलिस के ऊपर आपका भरोसा क्यों नहीं है? आप अलग अलग बयानबाजी क्यों करते हैं? मुसलमानों का नाम लेते हैं, मुस्लिम तंजीमों का नाम लेते हैं, SDPA का नाम लेते हैं, क्यों ऐसा करते हैं आप? अगर क्या आपको आपका पुलिस का भरोसा नहीं है? पुलिस को फायर एंड बेहतरीन तरीके से इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आप मौका देना है, वो लोग इन्वेस्टिगेशन करेंगे, वो लोग जो भी मुजरिम है उसको अरेस्ट करेंगे, उनका कानून कार्रवाई करेंगे। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि इतना बड़ा बयानबाजी ये मिनिस्टर्स वगैरह जो भी करते हैं, जब मसूद का कत्ल हुआ, कहाँ थे आप? वेयर इज चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई व्हाइल वर्चुअली मसूद इज मर्डर्ड? जो मसूद का जो मर्डर हुआ उस टाइम में क्यों बयान नहीं था? ये कंडोलेंस नहीं है? एज अ चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटक, अपना ही स्टेट में आपका ही बजरंग दल का लोग 8 लोग जो मरे, ये कंडोलेंस ट्वीट नहीं है? कोई भी बयानबाज नहीं है? ये जो गोदी मीडिया, जब मसूद के बारे में जो हुआ कुछ भी चर्चा नहीं है, उनका फैमिली को इंटरव्यू नहीं है, अब क्या क्या कर रहे हैं ये कोई भी, इवन कांग्रेस लीडर्स, अभी कल जो प्रवीण का जो मर्डर हुआ, कांग्रेस का DK Vikramkumar ट्वीट करते हैं, दूसरे ट्वीट करो, नहीं करो बोलकर नहीं बोल रहे हम लोग, कंडोलेंस करो आप, करना चाहिए, मगर मसूद के लिए क्यों नहीं? ये है डिस्क्रिमिनेशन है, स्टेट डिस्क्रिमिनेशन है। दूसरा पॉइंट, ये लोग जो कॉम्पनसेशन डिक्लेयर करें, हर्षा को आप डिक्लेयर करें 25 लाख, उससे पहले एक महीना पहले जो समीर गदक का जो हत्या हुआ था, जो मर्डर हुआ था, उसको कॉम्पनसेशन नहीं है। मंगलोर में बीजेपी के लोग दिनेश कन्याडी को मारे, दिनेश एक दलित यूथ था, उसको कंपनसेशन नहीं दिए 25 लाख। आप मसूद का कत्ल हुआ 8 दिन पहले, आपको कंपनसेशन नहीं दिए, अभी प्रवीण को 25 लाख का कंपनसेशन दे रहे हैं। ये क्या, ये क्लियर वायलेशन है। आप जो कॉन्स्टिट्यूशन को वादा करके एज ए चीफ मिनिस्टर आप वोट करके आए थे, वो वोट का खिलाफ है। आप भेदभाव कर रहे हैं, आप भेदभाव कर रहे हैं एज ए चीफ मिनिस्टर। आपका जो वोट था, प्रमाण वचन था, उसका वायलेशन कर रहे हैं आप, भेदभाव कर रहे हैं इसमें पॉलिटिक्स कर रहे हैं आप। तो अवाम को मुझे बोलना है, क्योंकि जो SDPA अवाम की सियासत करते हैं, इश्यूज में काम करते हैं, इश्यूज में राइज करते हैं, ये लोग हमारे को टारगेट करने के लिए ये कर ले हैं, और इनका पॉलिटिकल पोलराइजेशन के लिए ऐसा एक साजिश है हमारे ऊपर ऐसे इल्ज़ाम लगाना। मैं अपील करता हूँ पुलिस डिपार्टमेंट उतना उनका काम करना चाहिए, जो भी कानून कार्रवाई है, इन्वेस्टिगेशन करना है, कोई भी मुजरिम हो, कोई भी जो गलत किया हो उसको अरेस्ट करना है, कानून कार्रवाई करना है, इतना फ्रीडम तो हम लोग को पुलिस डिपार्टमेंट को देना चाहिए। और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, अपील करता हूँ पुलिस डिपार्टमेंट को, DGP कर्नाटका को, इसमें जो गलत किया है वो गलत को सजा होना चाहिए, इसमें दो राय नहीं है, और इसमें बेकसूर लोगों को अरेस्ट करना, उनको
जो टार्चर करना, ये बिल्कुल करना ना चाहिए, यही मेरा अपील है।